राधे कृष्णा। ये वीडियो वृंदावन स्टाफ सूर्यकांत जी, पवन जी और निधि जी के लिए है, जो कि वृंदावन के कंस्ट्रक्शन के कार्यों से रिलेटेड है। और ये वीडियो आज हम 20 दिसंबर 2025 को बना रहे हैं। इस वीडियो के अनुसार हम आपको ये बताना चाहते हैं कि जो भी वृंदावन का कार्य हो रहा है, आपको उसकी डेली रिपोर्टिंग करनी है, प्लस उसके कार्यों की वीडियो भी बनाकर ग्रुप में भेजनी है। इससे रिलेटेड हम आपको एक चेकलिस्ट दे रहे हैं, जिसकी रिपोर्टिंग आपको मॉर्निंग और इवनिंग, जब तक कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, दी गई चेकलिस्ट के अनुसार आपको कार्य करना है। इस कार्य को करने की ड्यूटी पहले पवन जी की है। अगर पवन जी अवेलेबल नहीं है तो सूर्यकांत जी करेंगे, और इस काम को चेक करने की ड्यूटी निधि जी की है। इस काम से रिलेटेड पहले भी पुनीत सर की एक वीडियो हम दे चुके हैं और हम आपको दोबारा शेयर कर रहे हैं, तो कृपया आप चेकलिस्ट को भी देखिए, वीडियो देखिए और सुबह शाम डेली आप रिपोर्टिंग कीजिए। इस चेकलिस्ट को गार्ड रूम में रखा जाएगा। तो जैसे कि अगर पवन जी किसी काम से बाहर जाते हैं तो वहां पे सूर्यकांत जी को वो चेकलिस्ट भर के भेजनी है, और अगर किसी काम से दोनों ही बाहर हैं, सूर्यकांत जी और पवन जी, तो निधि को ये कार्य करना है। पर चेकलिस्ट वहीं पर रखनी है, जिससे चेकलिस्ट वहां से उठाएं और भर के कोई भी भेज सकता है। पर रिपोर्टिंग किसी भी हालत में रुकनी नहीं चाहिए जब तक कि ये कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। तो ये आप तीनों की ड्यूटी है कि इस बात का ध्यान रखें कि चेकलिस्ट के अनुसार ये कार्य हो और सुबह शाम डेली इसकी रिपोर्टिंग हो। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बात समझ में आ गई होगी। आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद। राधे कृष्णा।